अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप लोग देख रहे हैं इस वक़्त सीटीएक्स क्रिकेट। आप लोगों को पता है कि कल पाकिस्तान इंग्लैंड के दरमियान पहला मैच खेला गया जो बारिश की वजह से रुक गया। दूसरी बात ये कि राजस्थान रॉयल और आरसीबी के दरमियान कल पहला एलिमिनेटर था जो राजस्थान रॉयल्स ने 4 विकेट्स के जीतकर एलिमिनेटर 2 के लिए क्वालीफाई किया। तो मैं आपके साथ मौजूद हूँ इस न्यूज़ के साथ। तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान सीरीज़ का पहला हुआ मैच हर किसी को बेसब्री से इंतज़ार था, लेकिन बारिश का इरादा कुछ और था, जो बारिश की वजह से कल का मैच रुक गया। जो बारिश जीत गई तो मैं आपको बताता चलूँ, जो हम सबको बहुत दुःख हुआ। तो पाकिस्तान का अगला मैच इंग्लैंड के खिलाफ इंग्लैंड में एडबस्टोन में होना है, तो उसमें कुछ चेंजेस हैं जो कि मोहम्मद रिजवान और उस्मान खान ओपनिंग करेंगे। तो मैं आपको दूसरी बात कि कल एलिमिनेटर 2 में आरसीबी को राजस्थान रॉयल्स ने 4 विकेट्स के जीतकर प्लेऑफ के लिए क्वालीफाई किया। इसमें कोई शक नहीं है कि ताला आईपीएल के गोट हैं, के लिए मैच खेला गया था आरसीबी और